अरे तुम तीनों मेरे जैसे दिख रहे हो, तुम तीनों चोर तो नहीं हो सकते। चल तू बता तू कौन है? मैं एक ज़ॉम्बी हूँ और मैं तुझे खा जाऊंगा। अच्छा ज़ॉम्बी के बच्चे, तो फिर ये ले। रोम रोम भाइयों। चल अब तेरी बारी। क्या तू भी एक ज़ॉम्बी है? अबे साले, मैं तो एक पुलिस वाला हूँ। संतोष पागल नहीं। और मैं तुझे पकड़ने आया हूँ। अच्छा तो तू मुझे पकड़ने आया है, तो तू ये ले। ओए डुप्लीकेट चोर, अब तेरी बारी। चल तू बता, क्या तू भी पुलिस वाला है? लेकिन उससे पहले तुम लोग बताओ, तुम लोगों को पैसा चाहिए या मम्मा का प्यार? जो लोग मम्मी से प्यार करते हैं उस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट बाबू